नमस्कार दोस्तों मैं वीरेंद्र कुमार बोकारो स्टील सिटी झारखंड से। इस वीडियो में मैं ब्रीदिंग का जो प्रॉब्लम है उसका मैं मेन रीज़न बताने के लिए जा रहा हूं और साथ ही साथ आपको एग्जाम्पल के साथ में समझाने के लिए जा रहा हूं कि आखिर हम लोगों का ये जो रनिंग जब हम लोग करते हैं, चाहे हम लोग का कोई सा भी डिस्टेंस का तैयारी कर रहे हों, चाहे 1600 मीटर हो, 1 किलोमीटर हो, चाहे 5 किलोमीटर हो या मैराथन लेवल का भी हो, तो हम लोग जब तैयारी करते हैं, रनिंग करते हैं, तो हम लोग का ब्रीदिंग का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आता है। तो आखिर वो आता क्यों है और उसको कैसे ठीक करें, उसके बारे में ये मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो वीडियो शुरू हो उससे पहले मैं आप लोग से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप में से जितने लोग भी पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी को जरूर बजा कर रखिएगा। मैं यहाँ पर जितना कुछ बताता हूँ सब साइंटिफिक अप्रोच पे बताता हूँ। और वैसे लोग जो कि शॉर्टकट के चक्कर में हैं, जो चाहते हैं, ये सुनना चाहते हैं कि कोई एक शॉर्टकट बता दीजिए, कोई 2-3 तरीका बता दीजिए जिससे कि हम लोग अपना रनिंग को अच्छा कर लें, तो वैसे लोगों को मैं हाथ जोड़ करके बोलूंगा कि अभी कभी चैनल को, वीडियो को छोड़ करके जा सकते हैं। क्योंकि अगर आप रनिंग को समझना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तभी वीडियो को कंटिन्यू कीजिएगा। देखिए, रनिंग जब हम लोग करते हैं, चाहे हम लोगों का गोल कुछ भी हो, जब हम लोग अपना क्षमता से ज्यादा दौड़ते हैं, ज्यादा रफ्तार पकड़ते हैं, ज्यादा पुश करते हैं, तो हम लोग को ब्रीदिंग का प्रॉब्लम होना लगता है। ये सबके साथ होता है, चाहे वो बिगिनर हो, इंटरमीडिएट हो, चाहे एडवांस हो। जो भी खिलाड़ी जिस भी लेवल का है, वो अपने लेवल से ज्यादा पुश करेगा तो उसे ब्रीदिंग का प्रॉब्लम होगा ही होगा। ये श्योर शॉट है, क्योंकि हम लोगों का बॉडी मसल्स और बोन्स का बना हुआ है। तो जब कभी भी हम लोग अपना क्षमता से ज्यादा पुश करेंगे तो हम लोगों को इस तरह का प्रॉब्लम होगा ही होगा। ऐसा नहीं है कि एथलीट ए को प्रॉब्लम हो रहा है तो एथलीट बी को प्रॉब्लम नहीं होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। होगा ही होगा जब कभी भी हम लोग अपना क्षमता से ज्यादा पुश करेंगे। अब देखिए, जब हम लोग रनिंग में ब्रीदिंग का रोल क्या है और वो कैसे उसको प्रभाव पड़ता है, वो पहले समझना बहुत जरूरी है। देखिए, ब्रीदिंग में जो हाई ब्रीदिंग जो होता है, जब सांस फूलने लगता है, सांस चढ़ने लगता है, उसका सबसे बड़ा रीजन क्या है? हम लोग जब रनिंग करते हैं तो रनिंग के दौरान में हम लोग के बॉडी में जो ऑक्सीजन है, जो कि हम लोगों के नसों के थ्रू पूरा होल बॉडी पार्ट में मूव करता है, अगर सही मात्रा में वो ऑक्सीजन पूरा बॉडी पार्ट में मूव नहीं करेगा तो हम लोगों का ब्रीदिंग हाई हो जाएगा। इस बात को जरूर समझना है, क्योंकि ब्लड के साथ ही ऑक्सीजन मूव करता है। अगर आपके बॉडी में किसी भी प्रकार से ब्लड को मूव करने में रुकावट आ रही है तो समझ लीजिए कि आपको हाई ब्रीदिंग होगा ही होगा। इसमें सबसे ज्यादा जो प्रॉब्लम आता है वो आता है ओवरवेट लोगों का। देखिए, जितने लोग भी तैयारी कर रहे हैं, मैं सिर्फ उनका एग्जांपल नहीं दे रहा हूं, मैं अपना खुद का भी एग्जांपल दे रहा हूं। आज से 3 साल पहले मैं 75 केजी के अराउंड था, उससे ऊपर ही था, और उस समय मुझे 2 किलोमीटर भी दौड़ने में बहुत प्रॉब्लम होता था। पर आज मैं फुल मैराथन को 3 घंटा 10 मिनट में दौड़ता हूं और मैं अपने एज कैटेगरी का विनर भी हूं। तो जब आप ओवरवेट होते हैं तो आपका शरीर में प्रॉब्लम क्या होता है कि हम लोग जब रन करेंगे तो बॉडी को ज्यादा मात्रा में ऑक्सीजन का जरूरत पड़ता है, जो कि ब्लड के थ्रू हम लोग का पूरा बॉडी में सर्कुलेट करता है, और ब्लड फ्लो करता है हम लोग का नसों के थ्रू, ये आर्टरी और वेन्स है उसके थ्रू करता है। अगर आपका आर्टरी और वेन्स में रुकावट है, उसमें ब्लड सही से फ्लो नहीं कर रहा है, तो समझ लीजिए आपको प्रॉब्लम होगा। अब मैं आपको उदाहरण के तौर पे समझाने का प्रयास करता हूं। वीडियो को ध्यान से सुनिए, ऐसा कंटेंट बहुत कम ही आपको यूट्यूब में देखने के लिए मिलेगा। अभी देखिए, मेरे पास ये पानी का पाइप है जो मैं अपने बगीचे में पानी पटाने के लिए, पानी डालने के लिए, पौधों पे डालने के लिए इस्तेमाल करता हूं। अब मान लीजिए कि ये पानी का पाइप अगर आपका जाम है, इसका जो थिकनेस है ये अगर कम हो जाता है तो पानी का फ्लो स्लो हो जाएगा, कॉमन सी बात है। तो सेम चीज हम लोगों के साथ में, बॉडी के साथ में होता है कि अगर हम लोग की नसें जो हैं वो अगर पतली हो जाती हैं किसी भी कारणवश, तो उसमें ब्लड जो है वो धीरे धीरे फ्लो करेगा, और स्लो मूव करेगा तो उसमें ऑक्सीजन भी स्लो मूव करेगा, तो आपके बॉडी में ऑक्सीजन सही मात्रा में जाएगा नहीं, तो आपको ब्रीदिंग का प्रॉब्लम होना शुरू कर देगा। तो जो कि जब हम लोग का ओवरवेट होते हैं, वजन ज्यादा बढ़ जाता है, तो हम लोग को ऊपर से तो जरूर दिखता है कि शरीर भारी हो गया है, पेट निकल गया है, मुंह फूल गया है, वो सब ठीक है, पर बॉडी के अंदर में जो है वो आपको ये दिखता नहीं है कि आपके नसें भी पतली हो गई हैं, जिसके कारण आपका
ब्लड सही से मूव नहीं कर रहा है, स्पीड में मूव नहीं कर रहा है, ज्यादा मात्रा में मूव नहीं कर रहा है, और ब्लड के साथ ही ऑक्सीजन जाता है। तो आपको अपना वेट को कंट्रोल करना पड़ेगा। जितना वजन आपका सही रहेगा, अगर आपका बॉडी वेट बीएमआई में नॉर्मल रेंज में है, तो आप समझ लीजिए सबसे अच्छा रन करोगे। इसीलिए आप हमेशा देखोगे कि जितने भी रनिंग हैं उसमें यह बोला जाता है कि आप रनिंग में आपका वेट जो है बीएमआई में नॉर्मल रेंज में होना चाहिए। और एक चीज मैं बता देता हूं, जब आप जितने भी टॉप के एथलीट को देखोगे, उन लोगों को देखोगे, वो लोगों के सिर के साइड में, हाथ में, पैर में नसें दिखती हैं। वो इसलिए दिखती है कि वो लोग इतना हार्ड वर्कआउट करते हैं, इतना स्पीड हार्ड वर्कआउट करते हैं कि उन लोगों का जो नसें हैं वो इतनी अच्छी तरह से खुल गई हैं, उस पर ब्लड का फ्लो इतना अच्छा हो गया है कि वो दिखने लगती है, मोटे हो जाती है। पर वही आप ओवरवेट लोगों को देखोगे कि सब उन लोगों का नसें अंदर है, कुछ दिखता ही नहीं है, क्योंकि उसमें इतना फैट का लेयर बैठ गया है कि वो पतली हो गई है, वो दब गई है। तो आपको उसको क्लियर करना पड़ेगा, ताकि जब हम लोग स्पीड करें, रन करें, तो हम लोगों का नसें को जो ब्लड जब स्पीड से बढ़ेगा तो उसको खुलने का मौका मिले, तो आप उस वैसे कंडीशन में आप अच्छा रन कर पाओगे। आशा करता हूं दोस्तों कि आपको समझ में आया होगा कि ब्रीदिंग को कैसे कंट्रोल किया जाता है। मैं फिर से बोलूंगा, आप शॉर्टकट के चक्कर में ना रहें और ऐसे लोगों के चक्कर में ना रहें जो कि इस तरह से सीटी 20-30 रुपए का सीटी गर्दन में टांग लेते हैं और अपने आप को कोच बोलने लगते हैं। बताने के नाम पर, समझाने के नाम पर उनके पास लॉजिकली कुछ भी नहीं है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, आप में से जितने लोग भी, चाहे ऑनलाइन के माध्यम से या ऑफलाइन के माध्यम से, जहां कहीं भी ट्रेनिंग कर रहे हैं या ले रहे हैं, अपने कोच से जरूर आपके पास जो भी सवाल है उससे पूछिएगा, लॉजिकली पूछिएगा कि सर ये कारण हो रहा है अगर मुझे, तो क्यों हो रहा है। अगर वो बंदा आपको लॉजिकली समझाता है, आपके गुरुजी आपको बताते हैं, सिखाते हैं, तो समझ लीजिए आप सही जगह पे हैं। अदरवाइज आप वेस्टेज ऑफ आपका टाइम और मनी है। तो इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा। मैं अपने वीडियो के माध्यम से ये पूरा प्रयास कर रहा हूं कि आपको साइंटिफिक लॉजिकल बात सिखा सकूं, बता सकूं। तो अगर आपको साइंटिफिकली कुछ चीज़ों को सीखना है, समझना है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को बजा रखिएगा कि जैसे मैं नेक्स्ट बार में कोई वीडियो लेकर आऊँगा आपको तुरंत मिल जाएगा। और आप लोग ही मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको कौन सा टॉपिक में डाउट है। मैं सबसे अच्छा टॉपिक पे जरूर वीडियो जल्द से जल्द बनाने का कोशिश करूँगा। और आप लोग में से जो कोई भी मुझसे ऑनलाइन के माध्यम से ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, चाहे वो ग्रुप डी का हो, चाहे एसएससी जीडी का हो, चाहे मैराथन लेवल का हो, कोई सा भी लेवल का हो, आप मुझसे इस नंबर में कांटेक्ट कर सकते हैं। यहां तक वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका दिल से धन्यवाद।